नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ। आज हूँ एप्रिल 20 2025। मुझे आपण पाखक ओडिशा तथा देश विदेश किसी बछा बछा गुरुत्वपूर्ण खबर नहीं आसी जो खबर गुड़िक आपण मैंने जाना निहाती जरूरी। तेणुक भिडियो को शेष पर्यंत देखूँ। चैनल को नुआ कर दयाकोरी चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल आइकन कॉल रे सेट कर दिंतु। तेज डेरी नक चलतु आज खबर उपर नजर पकाइबा। आज प्रथम खबर सुभद्रा आवेदनकारी खुशी खबर 24 रे मिलिबो षष्ठ पर्याय टंका। हाँ दर्शक बंधु 24 रे मिलिबो सुभद्रार षष्ठ पर्याय टंका। एने उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा सूचना देइछन्ति। जो माने योजनार लाभ पाइबा आवेदन करथिले सेमानक मध्यरु जे योग्य विवेचित हेबे सेमानक टंका पाइबे बोली उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा कहिसन्ति। प्रभाती कहि घोषणा पर पुणी थरे सुभद्रा आवेदनकारी मध्य खुशी लहरी देखा जाइछि। मार्च रे राज्य अनेक महिला को सुभद्रा टंका मिलता हेले अनेक को कौनसी कारण बशतः अकाउंट को टंका आसी नथिला। किंतु सेमाने एबे आदौ व्यस्त हेबार आवश्यकता नहीं, कारण पुणी थरे ही मासरे सुभद्रा टंका अकाउंट को आसबाकू जाउछि। सूचना अनुसार योग्य हिताधिकारी सर्भे पर एप्रिल 24 रे प्रथम किस्तीर षष्ठ पर्याय टंका दियाजिबो बोली कहिसन्ति प्रभाती परिडा। 1,70,000 हिताधिकारी भितर जो माने योग्य सेमाने पाइबे बोली प्रभाती स्पष्ट करिसन्ति। परवर्ती खबर नवम थर बीजेडी मंग धरिसन्ति बीजेडी सुप्रीमो नवीन पट्टनायक। बीजेडी राज्य सभापति हेले नवीन पट्टनायक व्यतीत दलर अन्य कहीं नामांकन दाखल कर पुणी थे नवीन निर्द्वंद्व सभापति भाव विवेचित होती। एने सूचना देइछन्ति निर्वाचन अधिकारी प्रदीप देव। तेज निर्वाचित होगा पर नवीन पट्टनायक कहते 2000-2024 थिला बेले ओडिशार विकास सुवर्ण जुग। बीजेडी सबुले राज्यवासी को सेवा कर चली ओडिशार हक पाई लड़ाई जारी रहिबो। 24 रे निर्वाचन आमे कम मार्जिन रे हारिछु। मिथ्या प्रचार को ठीक रे काउंटर कर पार नथिलु। सोशल मीडिया रे ठीक रे काउंटर कर पार नथिलु। आमे बीजेडी भाई और भौणी ऊपर पूरा भरोसा अच्छी से मिथ्या प्रचार उपर जवाब देवे। परवर्ती खबर मे 1 रु सारा देश में बंद रहिबो फास्टैग सिस्टम। आसंता मास मे 1 तारिख रु सारा देश में राजपथ में टोल आदाय पद्धति में बड़ परिवर्तन होगा जाउछि। भारत सरकार मे मास आरंभ फास्टैग सिस्टम को बंद करने जाउछन्ति एवं जीएनएसएस आधारित टोल सिस्टम प्रचलन करने जाउछन्ति। एही नुआ व्यवस्था रे जानवाहन रु टोल आदाय सैटेलाइट माध्यम रे स्थिर कराजिबो एवं यात्रा करा जायथिबा दूरता उपर आधारित करी फी आदाय कराजिबो। केंद्र सरकार एक नूतन जीपीएस आधारित टोल आदाय व्यवस्था प्रचलन करने को जाउथिबारु मे 1 2025 ठारू रास्ता रे यात्रा आहुरी सुगम होइजिबो। एही दिगरे भारतीय जातीय राजपथ प्राधिकरण फास्टैग सिस्टम को संपूर्ण भाव में बंद करी एही नूतन सैटेलाइट आधारित प्रजुक्ति विद्या ग्रहण करने को प्रस्तुत होइछि। एही नूतन व्यवस्था अनुसार जानवाहन गुड़िक अतिक्रम करथिबा दूरता आधार टोल गणना कराजिबो। एही जीपीएस आधारित टोल संग्रह व्यवस्था कौन एवं यह किपरि काम करिवो ताहा मध्य आगको जणा पड़िबो। परवर्ती खबर पुणी आउ एक नुआ अध्याय सृष्टि हेबो। अंतर्जातीय महाकाश केंद्र को जिबे शुभांशु। आक्सियम मिशन माध्यम रे भारतीय वायुसेना ग्रुपर कैप्टेन शुभांशु शुक्ला आसंता मे मास अंतर्जातीय महाकाश स्टेशन को जिबे, जहा फल 40 वर्ष पर भारत ही स्वप्न पूरण हेबो। भारतीय वायुसेना ग्रुपर कैप्टेन शुभांशु शुक्ला मे मासर अंतर्जातीय महाकाश स्टेशन यात्रा करेंगे। यह अभियान जरिया आगामी दिन में भारत महाकाश यात्रा क्षेत्र में द्वितीय स्थान रहिबो। एही यात्रा रे अन्य 4टी देशर अंतरिक्ष यात्री मध्य शामिल हेबे। शुभांशु शुक्ला को पूर्व भारतर राकेश शर्मा 1984 मसीह महाकाश यात्रा करथिले। एही मिशन 14 दिन धरी चालू रहिबो। एही मिशन प्रक्रिया को वैज्ञानिक पद्धति रे परीक्षण कराजिबो। स्पेसएक्स रो ड्रैगन कैप्सूल रे महाकाश को यात्रा करिवे। एहार उत्क्षेपण अमेरिकार नासा रु कराजिबो। एही यान रो समस्त प्रस्तुति पर उत्क्षेपण रो तारीख धार्य कराजिबो। केंद्र विज्ञान और प्रजुक्ति मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह सोशल मीडिया रे सूचना दैछन्ति। महाकाश यात्रा रे भारत एक निर्णायक अध्याय रे प्रवेश करूछि। परवर्ती खबर 24 घंटा रे ही सब जिल्ला रे प्रबल वर्षिबो। पाणीपाग विभाग पक्षरु सतर्क सूचना। राज्य में सक्रिय रही कालबैशाखी वर्षा। यार प्रभाव में 6 जिले में वर्षा लगी रही। 22 तारिख पर्यंत पागरे नहीं परिवर्तन। वर्तमान राज्य उपर 2टी ट्रप लाइन बा निम्न चाप रेखा सक्रिय रही फल वर्षा हुई। आगामी 3 दिन हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा अधिकांश स्थान में हेबो। बिजुली घड़घड़ी सहित पवन बेग घंटा प्रति 60-70 किलोमीटर बहिबार संभावना रही। कालबैशाखी वर्षा और पवन जो ताती कमी। भुवनेश्वर कटक समेत उपकूल ओडिशा रे तापमात्रा ह्रास पाई। गतकाली सन्धार विभिन्न स्थान में वर्षा लगी रही। अपराह 5टा बेलू हठात आकाश में मेघ घोटी आसाला। यापर ठंडा पवन सह झिपी वर्षा आरंभ होता। कालबैशाखी राज्य अधारू अधिक जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। बालेश्वर, कंधमाल, रायगड़ा, गंजाम, गजपति, नवरंगपुर, कलाहांडी, केन्दुझर और कोरापुट जिलार किछि अंश प्रभावित होबार संभावना रही, जहां नहीं सब जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। 2 दिन पर 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा बढ़ियो बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि।
परवर्ती खबर नुआ रंगरे आसिबो राशन कार्ड एप्रिल 20 सुधा सरिबो प्रस्तुति हिताधिकारी पाइबे नुआ राशन कार्ड केवाईसी अपडेट पर नुआ हिताधिकारी को रंगीन राशन कार्ड देबाकू निष्पत्ति नेइछन्ती सरकार जिला एवं ब्लॉक स्तर रे हिताधिकारी को नुआ राशन कार्ड बंटन करिजिबो अन्यपटे नुआ राशन कार्ड रे राजनीति गंध बारिछन्ती विरोधी राशन कार्ड को नहीं शासक विरोधी कादो फिंगा राजनीति भितर आसी जोगाण विभाग चिठी नुआ सरकार नुआ रूप में आसिबो राशन कार्ड रंग बदलिबो ढंग भी बदलिबो लामिनेशन सह रंगीन राशन कार्ड पाइबे हिताधिकारी एप्रिल 20 सुधा राशन कार्ड प्रस्तुति पर जिलापाल को निर्देश दिया जायछि अन्यपटे दुई पद आगू जाई मंत्री कहछन बीजेडी अमल रे बाद पड़थिबा 5,90,000 हिताधिकारी को नुआ तालिका रे शामिल करा जायछि एबे भी 25 लाख हिताधिकारी केवाईसी अपडेट करि नाहंती तेणु सर्वे सरिबा भितर आवेदन करने को परामर्श दैछन्ती मंत्री समस्त योग्य हिताधिकारी को कार्ड मिलवानी मंत्री आश्वस्त करथिले मध्य वास्तव चित्र किंतु संपूर्ण भिन्न एबे भी अनेक योग्य हिताधिकारी को पाखरे पहुंचनी सरकारी व्यवस्था जेउथि मागणा चाउल पाइबारु वंचित हेउछन्ती गरीब लोके परवर्ती खबर सर्वस्वांत कला ऑनलाइन गेम 5 लाख टंका हारिया परे ट्यूशन शिक्षक को आत्महत्या उद्यम फासरे पड़िले घरे ट्यूशन शिक्षक 5 लाख अधिक टंका हारिजिबा परे आत्महत्या उद्यम बालेश्वर बस्ता थाना डेमिरी आसी एभली एक सांघातिक घटना सौरजित राय ऑनलाइन चुपी लुडो गेम खेली 5 लाख अधिक टंका हराइछन्ती जितिबा निशारे सर्वस्व हराई दैछन्ती एने किछि दिन हेबो से चिंतारे थिबा बेले आज छुरी रे हाथ काटी और बेक काटी आत्महत्या उद्यम करिसेंती संकटपूर्ण अवस्था तांकु बालेश्वर जिला मुख्य डाक्तरखाना को स्थानांतरित करा जायछि तेबे सौरजित अनेक समय रे जुआ खेलुथिले एवं एथिपई से चिंताग्रस्त रहुथिले बोली स्थानीय बासिंदा कहिसेंती आज शेष खबर 35 पदवी केंद्र सरकार करेंगे नुआ नियुक्ति बढ़ 35% जाए दरमा केंद्र सरकार अष्टम वेतन आयोगर घोषणा पर एक बड़ अपडेट ग्रहण करने जाउछन्ती मोदी सरकार 35 गुरुत्वपूर्ण पदवी नुआ नियुक्ति कर योजना करुछन्ती अष्टम वेतन आयोगर एक सरकारी कर्मचारी एवं पेंशन भोगी एक महत्वपूर्ण खबर भाव विवेचना कर अष्टम वेतन आयोग सरकार को घोषणा अनुसार अष्टम वेतन आयोग 2026 जनवरी 1 तारिख कार्यकारी हेबो ଏହି ଆୟୋଗ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ବେତନ ଭତ୍ତା ଏବଂ ପେନ୍ସନ୍ ସଂସ୍କାର ପାଇଁ ସୁପାରିଶ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବ ଏହା ପ୍ରାୟ 50 ଲକ୍ଷ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ କର୍ମଚାରୀ ଏବଂ 65 ଲକ୍ଷ ପେନ୍ସନ୍ ଭୋଗୀଙ୍କୁ ପ୍ରଭାବିତ କରିବ ନୂଆ ନିଯୁକ୍ତି ସମ୍ପର୍କରେ ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ଏହି 35ଟି ପଦବୀ ଆୟୋଗର କାର୍ଯ୍ୟକୁ ସୁଗମ କରିବ ଏବଂ ସୁପାରିଶ ପ୍ରସ୍ତୁତିରେ ସହାୟକ ହେବ ବିଶେଷଜ୍ଞମାନେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଏହି ନିଯୁକ୍ତି ଆୟୋଗର ସମୟସୀମା ମଧ୍ୟରେ ସୁପାରିଶ ପ୍ରଦାନ କରିବାରେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିବ तो दर्शक बंधु यह आज वीडियो जदि वीडियोटी भल लगी वीडियो गोटे लाइक करदे चैनल को नुआ कर दयाकोरी चैनल को सब्सक्राइब कर पाखरे आसुवा बेल आइकन को सेट कर दिंतु धन्यवाद।